पहाड़ों में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश का असर अब मैदानी इलाकों में भी दिखाई देने लगा है। देहरादून क्षेत्र की आसन नदी तेज बहाव के साथ उफान पर है। नदी का बढ़ता जलस्तर आसपास के इलाकों में चिंता बढ़ा रहा है। तस्वीरों में नदी का रौद्र रूप साफ दिखाई दे रहा है, जहां पानी की रफ्तार काफी तेज नजर आ रही है। हालांकि राहत की बात यह है कि अभी तक किसी भी तरह के जान माल के नुकसान की खबर सामने नहीं आई है। प्रशासन ने एहतियात के तौर पर नदी किनारे बसे इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया है और लोगों से नदी के पास नहीं जाने की अपील की है। मौसम विभाग ने भी आगे भारी बारिश की संभावना जताई है। ऐसे में प्रशासन और स्थानीय लोग लगातार हालत पर नजर बनाए हुए हैं।